तीन ऐसे यूट्यूबर्स जो राजस्टार को 07 से पेलने का दम रखते हैं। नंबर 3 पे आता है रिवा टिफेफ, जो कि राजस्टार को 07 से पेलने का दम रखता है। और नंबर 2 पे आता है लोकेश गेमर। जी हाँ गाइस, लोकेश गेमर भी राजस्टार को 07 से पेलने का दम रखता है। जिसको भी ये बात झूठ लगे वो लोग जाके गूगल कर लेना। और नंबर 1 पे आता हूँ मैं, जो कि राजस्टार को 07 से पेलने का दम रखता हूँ, सपनों में।